हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ना सबवे सफ़र में जो इवेंट आई है ना उससे रिलेटेड ना गेम प्ले शेयर कर रही हूँ। एंड फ्रेंड्स, जो इवेंट का नेम है ना स्पेशल चैलेंज है। जो हम ये गेम प्ले करेंगे ना मैक्सिको हेलोविन में करेंगे। एंड फ्रेंड्स, इसमें ना टोटल 5 स्टेजेस है और इसमें टाइम लिमिट है। पहले की तरह जो मैंने आपके साथ और भी गेम प्ले का वीडियो शेयर करा है तो कुछ में टाइम लिमिट था, कुछ में नॉर्मल था, लेकिन इसमें जो है टाइम लिमिट है 1 मिनट का। एंड फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इजी तो है गेम प्ले, पर ये डिफ़िकल्ट भी है क्योंकि टाइम बार बार कंप्लीट होने की वजह से ना बार बार हमें ना कंटिन्यू करना पड़ता है। बट फ्रेंड्स, इसमें जो मैं आपके साथ गेम प्ले शेयर कर रही हूँ ना, स्टेज 1 मैंने कंप्लीट कर लिया था, इससे रिलेटेड गेम प्ले शेयर कर रही हूँ। एंड फ्रेंड्स, जो फुल गेम प्ले ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, लास्ट तक वॉच करना बिना स्किप किए हुए।
Oh.
फ्रेंड्स, अगर आप एक सबवे सफ़र लवर है ना, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाकर ना प्लेलिस्ट में ना सबवे सफ़र का लॉन्ग और शॉर्ट वीडियो ना कंटिन्यू वॉच कर सकते हैं। बस फ्रेंड, आपको काम ये करना है, आपको ना प्लेलिस्ट ओपन करना है एंड आपको जो भी वीडियो देखना है, लॉन्ग वीडियो या शॉर्ट वीडियो देखना है, उसमें ना जो भी वीडियो है ना उसको एक बार ना प्ले ऑल पे टच करना है। एंड फ्रेंड्स, जो वीडियो है ना कंटिन्यू चलती रहेगी, आपको ना स्किप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे ना, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को ना सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। बेल आइकन पर टच करके ना नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको हर रोज लेटेस्ट वीडियो का ना अपडेट मिलता रहेगा फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, बाय। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में।